आज हमको काफी देर सर्दी जुकाम हुआ है, तो मैं फटाफट अपने झोपड़ी से निकलकर बाहर आया अपने निंजा एच2आर सुपर बाइक के पास। तो देखा इसका चैन उतरा है, प्रॉब्लम। तो मैं फटाफट इसका चैन चढ़ाया और इसको लेकर बाजार पर जाने लगा। रास्ते में अपने सुपर बाइक को चलाने के लिए कैमरामैन को दिए तो इसका फटकर 16-16-32 हो गया। फिर हम अपने मेडिकल स्टोर पर पहुंचे, यहाँ तो 1-2 टैबलेट लिए और टैबलेट लेकर हम घर जाने लगे। तो देखे यहाँ पर हमारा सुपर बाइक का हवा नहीं है। उसके बाद वापस हम बाजार में गए एक साइकिल की दुकान पर, वहाँ अपने निंजा एच2आर सुपर बाइक में फुल हवा किए और घर आने लगे। घर आकर दवा खाया और खाकर 1-2 घंटा के लिए सो गए। सोने के बाद हम जागे तो देखा हमारा पूरा जुकाम खत्म हो गया है। उसके बाद हम अपने झोपड़ी से निकलकर पीछे गए और जुकाम ठीक होने की खुशी में डांस करने लगा।